चलिए बनाना सीखते हैं टिकरी मिठाई। तो मैंने आटे में रिफाइन लिया या फिर घी, आप जो चाहें वो ले सकते हैं। इसे सान लिया, फिर इसमें लेंगे थोड़ा सा चीनी ताकि अंदर थोड़ा सा मीठापन रहे। तो पहले चीनी को मिला देंगे और इसमें थोड़ा पानी डाल के इसे गूँथ लेंगे। अब इसे बेलेंगे, इसे लंबा बेलेंगे। देखिए ये गोल रोटी ऐसा बेला गया। इसमें लगाएंगे रिफाइन, इसे मिला करके अब इसे रोल करेंगे। इस तरह से रोल करेंगे इसे। फिर रोल हो गया। आपको जैसा साइज़ चाहिए उस तरह से। हमने ये पूजा के लिए बनाया है तो ये छोटा छोटा साइज़ लिए हैं ताकि भगवान जी को चढ़ा सकें। तो ये हमने छोटा छोटा साइज़ को कर लिया इस तरह। आप चाहे तो इसे चिपटा करिए या नहीं कीजिए, दोनों ही चलेगा। अब इधर मैंने एक पैन में पानी लिया है, उसमें चीनी डाला है और यहाँ पे मैंने इसे तल रही हूँ। इसे अच्छे से लाल करके तलें। देखिए तला रहा है ये। देखिए जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, ये इस तरह हो जाएगा तो इसे निकाल लेंगे। अब यहाँ देखिए हमारा यहाँ पे हमारा ये चीनी का चाशनी तैयार हो रहा है। अभी हमारा चीनी तैयार हो गया चाशनी। इसमें डालेंगे ये बॉल्स और इसे थोड़ा देर रहने के बाद निकाल देंगे। आप चाहे तो इसमें ही सब बॉल को डाल करके थोड़ा देर तक चलाएंगे ना, तो ये चीनी उसमें बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। फिर इसे छानेंगे तो भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए इस तरह छानेंगे। इसे बनाने के बाद देखिए ये कुछ इस तरह हो जाएगा जब चीनी सूखेगा।